इन सभी के अंदर में एक पर्चा छुपा हुआ है, उसको निकालो और कुंदन बच्चन को किस करो। तो पहले मैं इसमें देखती हूँ क्या मिलता है। ओह माय गॉड, मुझे इतना बड़ा चिकन फ्राई मिला जो खाने में एकदम टेस्टी है। मैं इस छोटे प्लेट में देखती हूँ क्या मिलता है। इसमें से पर्चा निकल गया और इसमें लिखा है कि मेरी मुंह पर 4 टोप से एक साथ फायर करवाया जाए। तो मेरी गाजा भांग बीड़ी सिगरेट, इसको हसीन माल बना दो हसीन माल इसको। गाजा भांग बीड़ी सिगरेट तुम सबसे बदला लूंगी मैं। इस प्लेट में क्या होगा जल्दी देखती हूँ। ओह माय गॉड, ये तो ड्रैगन निकला। ये तो बहुत सुंदर है। सुंदर है तो ले जाओ अपने बच्चों को देना खेलने के लिए। मैं इस पांडा में देखती हूँ, इसमें से पर्ची निकला। तो पढ़कर बताओ क्या लिखा है। इसमें लिखा है कि अखबार वाले पेपर से 4 अलग अलग लुक बनाऊंगी। अरे वाह, इंडिया का सबसे सुंदर माल तुम ही हो। मैं इस बतख वाले में देती हूँ, क्या निकलेगा इसमें से। साला इसमें से 2 केला निकाला, वह भी कच्चा वाला। सिर्फ 2 केला नहीं डार्लिंग, ये रहा केला का भंडार तुम्हारे लिए। अरे वाह, इस हरी केला से पूरे महीने भर सब्जी बनाकर खाऊंगी। मैं इसमें देखा हूँ, मेरे नसीब में तो पर्चा ही होगा। लो पर्चा भी निकल। तो बताओ क्या लिखा है। इसमें लिखा है कि अपनी संगिनी के साथ उसके होंठ और मेरे होंठ के बीच एक बॉल रखकर कटोरा में गिरना होगा। तो तुम अपने संगिनी को ले जाओ। आ जाओ मेरी लाल पड़ी, पीछे कहाँ भाग रही है। ठीक है लेकिन किस नहीं करना मुझे। अरे वाह, आमने सामने दोनों की होठ है, फिर भी किस नहीं हो रहा है। थोड़ा दूर और ले जाओ। इतना मेहनत करने के बाद भी कटोरा में बोल नहीं गिरा। माँ के लिए तो सभी लाइक और सब्सक्राइब करते हैं, आज अपने प्यारे पापा के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दो। ओ सेठ यार, बस 1 फीट की दूरी पर था।